ये देखो जो आवाज़ आ रही है, एक क्लिपर हिलता भी दिख रहा होगा। एक क्लिपर पेन है जो उसकी कट जाती है, उनकी आवाज़ है। इतना तो इसमें ऊपर रबड़ का बुश है, नीचे बुश है, ऊपर की कट गई है इसलिए ख़राब हो रही है। आवाज़ जो आ रही है, टाइम पे इसमें ग्रीस व्रीस नहीं करते, ग्रीस कराया करो फिर आवाज़ नहीं आओगी। ऐसा ये दूसरी साइड का है, इसमें नीचे बुश नहीं है, यहाँ पर होता रबड़ का बुश ऊपर इसके, ताकि अंदर धूल मिट्टी ना जाए। और ऐसी वीडियो में चैनल बने रहे, हमारे चैनल सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। हमारी वीडियो देखने धन्यवाद।